Hey guys, what's up? This is Megha and he is Jen Ansari. So guys, आज हम चिकन खाने वाले हैं, चिकन टिक्का और चिकन और लॉलीपॉप। चिकन लॉलीपॉप। तो हमारा चैलेंज ये है कि हम कौन सबसे पहले चिकन फिनिश करेगा अपना। तो पहले वाले चैलेंज में ये हारा था, सेकंड में मैं और थर्ड में फिर पनिशमेंट बताओ क्या है? पनिशमेंट में जो हारेगा उसको एलोवेरा खाना है, जो कि अभी वहाँ पड़ा हुआ है। सो लेट्स सी, तो रेडी हो जा खाने के लिए। चल ठीक है। एलोवेरा, ठीक है। सो स्टार्ट। चल। इंसानों की तरह खाओ। पहले खाना चाहिए। ढंग से खाइए, फॉइल पेपर निकाल के। मेरे देख, ऐसे खाओ पूरा। बेटा इसको कुछ मत खाता, ठीक है? नहीं खाता इसको। तू मत खा। ले। भाई मैंने भी खाया ना पूरा। वो तू बता, हड्डी नहीं खाना। चलते तू बात में मत लिपटा मेरे को, ठीक है? अगर ये जीता तो ये चीटिंग करके जीता है। हाँ। सॉरी, मैं चिकन वेस्ट नहीं कर सकती, मुझे पाप लग रहा है। लास्ट बाइट, लास्ट तुम्हारा भाई जीत के रहेगा, चाहे कुछ भी हो जाए।
इससे आ रहा हूँ मैं। जीत जा। तो तमीज से खाई नहीं रहा तुम्हें तो कहना मैं जीत गया हूँ। गाइस मैं ये दम सब कुछ वेस्ट। कोई वेस्ट नहीं है, ठीक है ना। वो इसे टॉयलेट में डाला था, ठीक है ना। वो तमीज होती है बैठी है चौथे ताकि हाथ गंदे ना हो। हार रही है, हार एक्सेप्ट कर। फिनिश तो कर दूं। पनिशमेंट को चेंज कर दे। नहीं नहीं, एलोवेरा खाएगी तो अब रुक जा, मैं लेके आता हूँ गाइस। सो गाइस एलोवेरा आ गया है जो कि ये खाएगी बेचारी। पहले कटवा ओह यार, तमीज थोड़ी कटवा इसको पहले। ऐसी खाएगी भाई तू, तो पागल है क्या? कुछ भी खा पर खाना तो पहले वेट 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 वेट। ओ हेलो हो, कैसे से नहीं काटना, चाकू लेके आ। अब तो ऐसी खाएगी, अब भाई ऐसी खाएगी। ऐसे कौन नहीं खाता बेटा, मुझे काटे हैं देख। ला ला मैं ठीक कर रहा नहीं हूँ। निकाल, काटे निकाल, पूरा छिल इसको। गाइस देख लो यार क्या करवा दी मेरी। तेरे कांटे निकालना ना बस यहाँ से, पूरा छिल उसको। नया से थोड़ा होगा। चल तू इतने से खा ले, ज्यादा नहीं बोला तेरे को, ठीक है। बस खा के दिखा दे मुझे इतना, जैसे ये है, ठीक है। ये हो गया, ये खा ले। एक तो बाइट लेनी पड़ेगी यार, ठीक है। यार छिक्कर तो निकाल इसका, नहीं, ऐसे कवर तो निकाल। कवर के साथ कौन खाता, तू खा ले। अब तू हार गई भाई, तू खा ले अब फटाफट, ठीक क्यों? है। ड्रामे मत कर, सब पता तेरा, ठीक है ना। खा चल इसको। गाइस ड्रामे बहुत कर रही है, ठीक है। चल खा चल जल्दी से। कवर के साथ एलोवेरा कौन खाता है? अब तू खा फटाफट। पहले तू खा के दिखा। मैं हार थोड़ा, तू हारी है यार। मैं तेरे को बोल रही जल्दी हूँ कर। चाकू लेकर आ, उसको निकाल। नहीं नहीं ऐसे ही करना। बस। चल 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 जल्दी। निकालना आता नहीं देख को। लड़की चटनी लगा के पड़ गई, वाह। कैसा लगा आपको खा के? तो मजा आया आपको? शट अप। सो गाइस वीडियो कैसी लगी आपको? और वीडियो आपको अच्छे लगे तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना और बताना कि भाई मैंने कोई चीटिंग तो नहीं करी। सिंपल सी होती है भाई। रुक जा एक हाँ, मिनट, बताओ, इसने जल्दी पूरे है। ढंग से बिल्कुल नहीं खा रखी चिकन। इसने चिकन के पीस, इसने चिकन भाई, कुछ guys- नहीं भाई, कुछ नहीं। लास्ट में बिल्कुल वेस्ट नहीं अरे करते, यार, हर एक foil खाना paper पड़ता है। इसलिए लगाते हैं बंदे, इसलिए लगाते हैं कि हाँ भाई वो पकड़ने की भाई खाने कुछ के भी लिए ढंग से होता। खाना, कुछ भी ढंग से खाना। देख कितना पड़ा हुआ है तेरे में। ऐसा कुछ नहीं होता गाइस, ठीक है। कोई बात नेक्स्ट नहीं। वीडियो बहुत मस्त आने वाली है, हमारी एक मारी की यारी वीडियो आ रही है। सो गाइस उसको जरूर जिसमें देखना। सिर्फ ये है, मैं नहीं हूँ। क्या करेगी आके? एक्टिंग नहीं आती, ठीक है। ठीक है, मैं एक्टिंग नहीं करते, हम रियल करते हैं, तेरी तरह नहीं है। चल चल बंद कर उसको।